एवरीवन, आप सभी लोग कैसे हो। उम्मीद करते हैं कि आप सभी अच्छे होंगे। मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आप सभी लोग को प्रणाम। जय श्री कृष्णा, राधे राधे। तो फ्रेंड्स, बज गया है 8:13 हो गया। और कल हम लोग गंगा नहाए गए रहे फ्रेंड्स, नहाए के आए गए। तो जितना सोचे रहे कि न चले पारे उतना चले पारा। तो कोनो पार्क रहने गाड़ी खड़ी करे के, तो वहीं पे पार्किंग में गाड़ी खड़ी करा देते जोशी में। फिर उसके बाद जो है जहाँ भागवत होत रहा है प्रदीप मिश्रा के, तो हुआ हम लोग गए हैं और पहले भागवत सुने हैं पहले। तो फ्रेंड्स, एक एक मोटरसाइकिल के एक एक महीने के 300 रुपये लेता है। मतलब इतना भीड़, बहुत भयानक भीड़ है। तो मतलब जितना गाड़ी बुक करके जाए ना, उससे दुगना तिगना तो जिससे लोकल भाड़ा लग जाता है। कि मतलब थोड़ी दूर में सब इतने कमाई के धंधा हो गया है कि पूछा मत। मतलब थोड़ी दूर ले जाई है, बस एक हौसला हो गया 200 500 50 रुपया 20 रुपये 100 रुपये 60 रुपये कौन पूछता है ना। सीधे 300 रुपया 500 रुपया 600 रुपया के एक महीने के एक महीने के 300 रुपये मांगे। तो 2 महीने के 600 धैल और 3 महीने रहा साथ है, तो जो नहाए उतना समझ। तो इतना भाड़ा मांगत रहे ने, तो हम लोग पैदल पैदल गए। लेकिन भागवत शुरू हो गया ना, तो भागवत में पूरी कथा नहीं सुन पाए हैं। तो हम लोग 2:30 बज गए पहुँचा ढूंढा था जहाँ भागवत होत रहा ना। तो लास्ट में एकदम संगम के लगे भागवत होत रहा ना, तो ना पहुँचत गए हम सबे। और जात की तो थोड़ी दूर पैदल रह गया था, एक दो कोस रह गया। फिर उसके बाद गाड़ी साधन मिला है। तब कहन के पता नहीं कहाँ से आए गए। तो 50 रुपये 3 लोग का 150 रुपये लेने। तो फिर कौन तरह की हो कि मतलब कथा सुन होगी बात, यदि कथा खत्म हो जाए का मतलब है। फिर उतनी दूर जहाँ छोड़े रहने उतनी दूर ओकरे आगे मतलब मजे दूर हेरत दौड़त। तो हम लोग कैसे कैसे गए हैं, फिर भागवत सुने। फिर उसके बाद शाम की नहा गए। फिर रात की आए हैं यहाँ 9 साढ़े 9 बज गए हैं आवत। फिर आए के बस तुरंत लेट गए हैं। और जात के तो देवरान के इतनी पलटी बात पूछा जिन गाड़ी में। हम कहे अब जिराऊ हो जो ना है 4 व्हीलर से, तो कह जाए को तो 2 चक्कर चली जाओ, लेकिन 4 व्हीलर से जिन जाओ। तो हमारे तो ना हुआ है, लेकिन उनकी उल्टी हुआ है। हमारे तो खांसी बहुत आवत रही है। तो अच्छी कहा है फ्रेंड्स, ऐसे बात बस चलता है कौन तरह। तो रास्ता में सिरप मेडिकल स्टोर में बस पैदल हम लोग जाते रहे, तब मैं सिरप खरीदी थी। सिरप पी के फिर 3 4 5 किलोमीटर पैदल हम लोग चल गए हैं। और तो आप लोग देख सकते हैं सिरप ही वाला पी के जो नहा कैसे कैसे हम लोग। और शाम के जब नहाए वाले हम लोग आवत गए हैं फ्रेंड्स। उसके बाद पूरी मतलब पूरा रास्ता 500 किलोमीटर पूरा मतलब संगम नहाए के बाद ना पूरा पैदल हम लोग जहाँ गाड़ी पार्किंग में खड़ी रही वहाँ तक हम लोग पैदल आए हैं। और ये सिरप देवरान रानी खरीदी नहीं, तो यह पी के सहारा मतलब कौन तरह जो है हम लोग गाड़ी जहाँ खड़ी रही वहाँ तक पूरा पैदल आए हैं। पूरा पैदल चल के फिर उसके बाद एकदम बुरा हाल हो गया ना। फिर एक जगह थोड़ा सा पानी उनी पी गए हैं, टेक के खा गए हैं। फिर उसके बाद बैठे गाड़ी में, फिर सीधे घर में आए हैं ना। 20 लीटर गए सब, कुछ भी नहीं खाए हैं। तो ये मेरा लल्ला सा मेरा बेटा है। तो ये मेरा बेटा कैसे लगा आप लोग को, आप लोग जरूर बताइएगा। बहुत अच्छा लग रहा है इनको। तो फ्रेंड्स, देवरानी का लड़का है। तो फ्रेंड्स, अच्छी का है एकदम मतलब सीना एकदम पूरा पेट सब एक हो गया है एकदम। मतलब हिला लिए बा खांसी पूरा रात दिन गला मतलब दर्द हो लगा है। इतनी खांसी भयानक खांसी आ रहा। थोड़ी देर ना बोली ना तो आवाज़ से मुंह से आवाज़ ना निकलता है। तो बिट्टी कहीं कहीं मम्मी बड़ी मम्मी तोरे आवाज़ ये क्या हो गया। हम कहे हमारे आवाज़ ये पता नहीं बिट्टी खांसी आवत आवाज़ हमारा बदल गया है। तो ऐसे हाल हो गया फ्रेंड्स। तो बस लड्डू गोपाल से यही प्रार्थना करब, लड्डू गोपाल जल्दी से हमका निकल जाए तो हम पूजन ना कर पाते ढंग से फ्रेंड्स। इतना मतलब तबीयत नरम हो गया है कि हम अपने लड्डू गोपाल के नहीं साथ में लेके आए हैं। तो बिल्कुल हिम्मत नहीं, मतलब हम अपने आप को संभाल नहीं पाते। तो हम लड्डू गोपाल के फिर हम कहे थोड़ा सा ध्यान दे अपने आदमी के। तो बेकार जौन बने कह दिया। फिर उसके बाद हम आओ गए घर यहाँ से। तो फिर बस ऐसे चलता है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, सब्जी बन चुकी है, चावल बन चुका है। तो सब्जी आप लोग देख सकते हैं, सब्जी बन चुकी है और चावल बन के तैयार हो गया है। बस रोटी बनोगे, चावल ना खावे। तो अपने लिए ना बनेगी, लड़कियों के लिए बनाएंगे।
तो चावल बन के तैयार हो गया है और सब्जी भी, तो सब्जी बन के तैयार हो गया फ्रेंड्स। बस अब रोटी फटाफट से बना ली। तो फ्रेंड्स कैसे लगा वीडियो हमारा? वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स लाइक कमेंट शेयर जरूर कर देना, और वीडियो को अगर लाइक शेयर नहीं किए होंगे तो आप लोग जरूर से जरूर कर देना। और आप सभी के हम बहुत बहुत आभारी हैं कि हमारा वीडियो देखते हो, मुझे बहुत खुशी मिलती है फ्रेंड्स। तो ऐसे हमारे साथ बने रहिएगा, ढेर सारा प्यार देते रहिएगा फ्रेंड्स। फिर मिलेंगे हम आप लोग से अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते, प्रणाम, बाय बाय, गुड नाइट।